हेलो किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल अरावली डेयरी फार्म में। उम्मीद करता हूँ किसान भाइयों आप सब ठीक होंगे। जो किसान भाई आप गाय देख रहे हो ना, एक गिर गाय है। इसमें फिलहाल में 20 लीटर दूध है दोनों टाइम का। दूसरी बार इसका डिलीवरी हुआ, फीमेल है इसके नीचे। ये आपको मात्र 45,000 रुपये में आपके घर पे पहुँच करा के देंगे। किसान भाइयों, जो आप ये भैंस देख रहे हो ना, मुर्रा भैंस है। ये इसमें फिलहाल में दोनों टाइम का 18 लीटर दूध है। ये मात्र आपको 70,000 रुपये में आपके घर पे पहुंच करके देंगे किसान भाइयों, फीमेल के साथ। किसान भाइयों, जो आप ये कॉन्टैक्ट नंबर देख रहे हो, ये डेयरी का हुनर का नंबर है, जो वीडियो में और डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इसी नंबर पे कॉन्टैक्ट करें, अन्य नंबरों का हमारा कोई जवाबदारी नहीं होगा किसान भाइयों। ये किसान भाइयों, जो आप गाय देख रहे हो ना, गिर किरोस गाय है। इसमें फिलहाल दोनों टाइम का 20 लीटर दूध है। ये मात्र आपको 45,000 रुपये की आपके एड्रेस पर पहुंच करके देंगे किसान भाइयों। इसका अभी दूसरी बार डिलीवरी हुआ है, फीमेल के साथ में। फीमेल है किसान भाई उसके नीचे। देखो किसान भाई, कितना अच्छा गाय है। हम आपके लिए अच्छी अच्छी गाय लेकर आते हैं और हमारा ऑल इंडिया डिलीवरी जाता है किसान भाइयों। ये किसान भाइयों, जो आप भैंस देख रहे हो ना, ये पेवर मुर्रा नस्ल की भैंस है। इसमें फिलहाल में 20 से 21 लीटर दूध है दोनों टाइम का। इसका मात्र 90,000 रुपये में आपको डिलीवरी करा कर देंगे आपके एड्रेस पर। फीमेल के साथ में किसान भाइयों, अभी दूसरी बार ये डिलीवरी हुआ है। दूध का फुल गारंटी मिलेगा किसान भाइयों। जो आप ये गाय देख रहे हो ना, पेवर गिर गाय है। ये आपको मात्र 50,000 रुपये की मिल जाएगी। फिलहाल में 22 लीटर दूध इसमें दोनों टाइम का। आज ही इसका डिलीवरी हुआ सुबह मॉर्निंग में। एकदम अच्छा गाय किसान भाई, फीमेल के साथ में। 50,000 रुपये में ही आपको पहुंच करके देंगे किसान भाइयों आपके एड्रेस पर। क्योंकि जो हमारा डिलीवरी होता है वो बजरंग दल ट्रांसपोर्ट के थ्रू किया जाता है, तो हम घर पे पहुंच करा के देते हैं। ये किसान भाइयों, जो आप भैंस देख रहे हो, इसमें फिलहाल में 17 से 18 लीटर दूध है दोनों टाइम का। ये मात्र आपको 70,000 रुपये में आपके घर पे पहुंच करके देंगे किसान भाइयों। फीमेल के साथ में है, अभी दूसरी बार डिलीवरी हुआ इसका। किसान भाइयों, जो ये आप गाय देख रहे हो ना, ये हरियाणवी गाय है। इसमें फिलहाल में 22 लीटर दूध है दोनों टाइम का। ये आपको मात्र 50,000 रुपये की आपके घर पे पहुंच करा के देंगे किसान भाइयों। फीमेल के साथ में है किसान भाई। किसान भाइयों, जो आप ये गाय देख रहे हो ना, ये एचएफ गाय है। इसमें फिलहाल में दोनों टाइम का 28 लीटर दूध है। ये आपको 60,000 रुपये की मिल जाएगी किसान भाइयों। फीमेल के साथ में है, अभी दूसरी बार इसका डिलीवरी हुआ है किसान भाइयों। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में नई नई गाय के साथ में किसान भाइयों, न्यू वीडियो में। जय हिंद, जय भारत किसान भाइयों, जय गौ माता।